लौड़ी है लौड़ी। लेकिन नहीं नहीं, कितने अच्छे हैं भाव, अच्छाई की परछाई में उड़ते पंछी है भाव। अब सोचो प्रिंसिपल ने तुम्हें अपने ऑफिस बुलाया, लेकिन प्रिंसिपल भाऊ है। तेरे को बैठने को बोला, उठ खड़े रहो उधर। अरे भाव अभी तो बस आया ही है, क्यों फट रहे हो? बैठ बैठ तू अभी बैठ। लौड़े खड़ा रहे। अरे लेकिन फिर बुलाया क्यों है यहाँ पे? तेरी गांड मारने के लिए बुलाया हूँ मैं। तो गांड मारना क्या होता है? बेटा उसका डायग्राम नहीं होता, उसका तो प्रैक्टिकल ही होता है। आओ कैबिन में। इसने मुझसे कहा था ये माधवी को पटाना चाहता है ताकि माधवी इसे सारे रैंक्स में नंबर 1 पहुंचा। अबे ये क्या हो रहा है? स्टूडेंट अपने टीचर के साथ चीट कर रहा है, गर्लफ्रेंड अपने बॉयफ्रेंड के बाप के साथ चीट कर रही है, और स्टेप फादर अपनी बेटी के साथ चीट कर रही है। एक मिनट, कहां देखी है ये कहानियां? जिन लोगों ने पहले ही गैस कर लिया, रिस्पेक्ट।